बिल्लू मुन्नी और अपने बेटे के साथ पानी के जहाज में घूमने जाता है तो बिल्लू और मुन्नी डांस करने लगते हैं, लेकिन तभी मुन्नी बिल्लू के पैर पर अपना पैर रख देती है, जिससे बिल्लू गुस्सा हो जाता है और मुन्नी को समुद्र में फेंक देता है तो मुन्नी डूबने लगती है। लेकिन बिल्लू इसे देखकर खूब हंसता है और अपनी नई गर्लफ्रेंड के साथ मजे करने लगता है तो मुन्ना बिल्लू पर गुस्सा होता है। तभी डूबती हुई मुन्नी को दयालु जलपरी देख लेती है और मुन्नी को उठाकर समुद्र किनारे छोड़ देती है। इधर बिल्लू की नई गर्लफ्रेंड बिल्लू पर घर का काम करवाती है और इसे डांटती है तो मुन्ना घर छोड़कर भाग जाता है और खूब मेहनत करके पुलिस ऑफिसर बन जाता है। तो ये मुन्नी को ढूंढने के लिए शहर में पोस्ट लगवाता है, जिन्हें देखकर मुन्नी रोने लगती है और मुन्ना को फोन करके बिल्लू और इसकी नई गर्लफ्रेंड को पकड़वा देती है। फिर भी इस बेटे के लिए किसी ने लाइक नहीं किया।